यह लड़का अपने साथी को होटल के टेबल में सुलाकर रस्से से बांधकर टेबल को नीचे की ओर पलट टेबल में गुलदस्ते और प्लेट को रखने लगते हैं। तभी यह आकर लड़के को ऑर्डर देने लगते हैं कि इधर इनका साथी चुपके से इनकी जेब को काट लेता है। फिर लड़का कहते हैं अरे काम हो गया। फिर यह हाँ हो गया है। तो लड़का कहते हैं सिर्फ चाय का ऑर्डर है, जल्दी ही यह चले जाएंगे। फिर साथी देखता है तो पर्स में केवल 50 के नोट और एक चिट्ठी होते हैं। इधर लड़का इन्हें चाय लाकर देते हैं। फिर यह कहते हैं कितने रुपए हुए भाई जी? तो लड़का कहते हैं आपके 50 रुपए हुए हैं। फिर यह अपने बटुए को लेने को जेब में हाथ डालते हैं तो जेब कटी होती है। फिर लड़के को कहते हैं भाई मेरी जब किसी ने काट ली है, मैं सामने वाली भट्टे में काम करता हूँ, अगर आप बुरा न माने तो कल रुपए दे जाऊंगा। फिर लड़का कोई बात नहीं और झट अपने साथी को रस्से से खोलने लगते हैं। तभी साथी इन्हें भी वह चिट्ठी पढ़ने देते हैं तो यह पढ़कर हैरान हो जाते हैं। लेकिन चिट्ठी में ऐसी क्या राज छिपी है वह जानने से पहले प्रभु श्री खाटू श्याम जी का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। दरअसल चिट्ठी में माँ कहती बेटा बाबूजी की दवाई के लिए 10,000 भेज दो। फिर तो दोनों चोर 10,000